क्या हमें ज्यादा स्प्लिट्स वाला बर्ड लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए? अगर लेना चाहिए तो उसके क्या फायदे हैं और क्या नुकसानात हैं? अच्छा जी, ये हमें सुनने में तो बड़ा अच्छा लगता है, बड़ा मजा आता है कि यार ये स्प्लिट डाइल्यूट भी है, स्प्लिट पेल फेलो भी है, सारे स्प्लिट है इसमें, तो ये वाला बर्ड होना चाहिए यार। लोग ये वाला बर्ड ले लेते हैं, बाद में फिर वो ढूंढते फिरते हैं कि इसके साथ हम बर्ड कौन सा लगवाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं वेलकम एवरी फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ सब भाई और बहनें खैर खैरियत से होंगे। अच्छा जी, आज मैं एक छोटा सा टॉपिक लेकर आया हूँ, इंशाल्लाह आपको इससे भी बड़ा फायदा होगा। क्या हमें ज्यादा स्प्लिट्स वाला बर्ड लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए? अगर लेना चाहिए तो उसके क्या फायदे हैं और क्या नुकसानात हैं, मैं आज आपको वो बताऊंगा। अक्सर लोगों के मैसेजेस आते हैं जी हमें, फॉर एग्जांपल ग्रीन फिशर है, सप्लिट ब्लू है, सप्लिट डाइल्यूट है, सप्लिट ऑफलाइन है, तो ये वाला हमें जितनी भी कीमत में मिल रहा है, मैं कीमत से बात नहीं करना चाहता हूँ, तो ये बर्ड मुझे इतने का मिल रहा है जी। फॉर एग्जाम्पल आप लगा लें यार 60,000, 50,000, 70,000 समझे लाख के अंदर ये बर्ड मिल रहा है, तो ये मैं बर्ड ले लूँ। इसमें स्प्लिट डाइल्यूट भी कंफर्म है, स्प्लिट ऑफलाइन भी है, स्प्लिट ब्लू या स्प्लिट फार ब्लू है, यानी कि इतने ज्यादा स्प्लिट्स। और अब आगे तो पेल फेलो भी बीच में इंक्लूड हो रहे हैं, ठीक है। वो क्या बन जाएगा, ग्रीन, स्प्लिट डाइल्यूट, स्प्लिट पेल फेलो, स्प्लिट ऑफलाइन, स्प्लिट ब्लू या स्प्लिट फार ब्लू। अच्छा जी, ये हमें सुनने में तो बड़ा अच्छा लगता है, बड़ा मजा आता है कि यार ये स्प्लिट डाइल्यूट भी है, स्प्लिट पेल फेलो भी है, सारे स्प्लिट है इसमें, तो ये वाला बर्ड होना चाहिए यार। अच्छा, इसका कोई इतना नुकसान नहीं है, लेकिन मैं बताना ये चाहूंगा, लोग ये वाला बर्ड ले लेते हैं, बाद में फिर वो ढूंढते फिरते हैं कि इसके साथ हम बर्ड कौन सा लगवाएं। अब फॉर एग्जाम्पल मेरे से कोई पूछता है या मैं लगाना चाहूंगा, तो मैं तो फिर चाहूंगा कि भाईजान मैं इस बर्ड में स्प्लिट डाइल्यूट भी है, ठीक है, स्प्लिट पेल फेलो भी कर लें आप, स्प्लिट ऑफलाइन भी है और स्प्लिट ब्लू भी है, तो भाजी ये सारे स्प्लिट्स का मैं फायदा उठाऊं ताकि मेरे पास डाइल्यूट भी आए, पेल फेलो भी आए, स्प्लिट ऑफलाइन है तो ऑफलाइन डाइल्यूट आए, ऑफलाइन पेल फेलो आए, ठीक है। या सबको आप मिक्स करते हैं तो आपके पास फिर विजुअली बर्ड जो आता है, तो आपका ज़हन ये होगा कि जी ग्रीन डाइल्यूट, ऑफलाइन, पेल फेलो, स्प्लिट ब्लू या फार ब्लू, ये बर्ड आना चाहिए इसमें से। अच्छा, वो वाला बर्ड तो 50, 60, 70,000 जितने का भी है आप ले लेते हैं, उसके बाद अब जितने स्प्लिट हैं उसको आप कंफर्म करने के लिए भी कि आया ये स्प्लिट है भी है कि नहीं है। फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको बर्ड दे दिया यार, वेलकम है पे वहां पर ये बर्ड भी है, वो तो स्प्लिट डाइल्यूट कह रहे हैं, स्प्लिट ऑफलाइन कह रहे हैं, स्प्लिट पेल फेलो कह रहे हैं, तो ये मैं कंफर्म भी करूं। अब कंफर्म करने के लिए भाईजान उसके साथ बर्ड कौन सा लगेगा, इसके साथ बर्ड हम कौन सा लगाएंगे, तो जहरी बात है ये सब वो ग्रीन है तो इधर हमें ऑपोजिट उसके ब्लू या फार ब्लू लगाना पड़ा। स्प्लिट डाइल्यूट है तो दूसरी तरफ तो हम विजुअल लगाएंगे, फार ब्लू डाइल्यूट हो गया। स्प्लिट ऑफलाइन है, इधर फिर हम ऑफलाइन विजुअल कर लेते हैं, फार ब्लू डाइल्यूट ऑफलाइन हो गया। अगर आप पेल फेलो भी डालते हैं तो स्प्लिट पेल फेलो भी है, इधर विजुअली पेल फेलो भी डालना पड़ गया आपको, फिर ही आपके पास बर्ड आएगा ना। अब ये बर्ड आपने जो स्प्लिट करते लिया है वो आपको 60, 70,000, 50,000 का मिल जाएगा। अब उसको कंफर्म करने के लिए आपको मार्केट से फार ब्लू, ऑफलाइन, पेल फेलो, डाइल्यूट बर्ड लेना पड़ेगा, तो उस बर्ड की कीमत कम से कम भी मार्केट में
5 लाख है, उससे ऊपर ही होगी 6, 7 लाख, 8 लाख, जिसके पास होगा उसको बेहतर पता होगा। अच्छा, क्या आपकी सकत है, आपकी पॉकेट इतनी इजाजत देती है कि आपने एक 50,000 का बर्ड लिया और दूसरी तरफ आप 5 लाख का बर्ड ले सकते हैं या नहीं ले सकते? ये चीज आपने अपने माइंड में क्लियर करनी है, ठीक है। हाँ, जो भाई इस पे वर्किंग करना चाह रहे हैं, लोगों ने डन फैलो लगाए हैं, अपलाइन लगाए हैं, डन फैलो ग्रेविंग लगाए हैं, 20-20 लाख का पेड़ लगाया, वो एक अलग कैटेगरी है। ये मैं न्यू वेंचर के लिए बना रहा हूँ। जब उनको कोई एड नजर आती है, जब उनको कोई बर्ड नजर आता है, उनके एग्री में नहीं होता, डाइल्यूट है, पेड़ फैलो नहीं है, तो वो सुन के बड़ा कुछ होता है, यार ग्रीन स्प्लिट डाइल्यूट, स्प्लिट पेल फैलो, स्प्लिट ब्लू, यार ये बर्ड। सबसे पहले मेरा मशवरा ये है, सबसे पहले आप विजुअल बर्ड लें, फिर उसके साथ स्प्लिट ब्लू लें। अब होता क्या है, वो ग्रीन स्प्लिट डाइल्यूट स्प्लिट पेल फैलो जो भी ले लिया, अब वो विजुअली बर्ड को उनसे परचेज नहीं किया जाता। अब मजबूरी क्या होती है, यार फिर उधर भी हम स्प्लिट लगा लें, अब दूसरी तरफ भी वो स्प्लिट डाइल्यूट, स्प्लिट अपलाइन, स्प्लिट ब्लू जो भी है वो बर्ड लगा लिया, अब उसकी पेयरिंग कर देते हैं, ठीक हो गया। अब वो पेयरिंग करते हुए हमारे ज़हन में क्या आता है, यार इसमें से एक बर्ड तो निकल आएगा। अच्छा, अमूमन मेरे ख्याल से सबको पता होगा जेनेटिक कैलकुलेटर के बारे में, ठीक है, उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाई हुई है। जेनेटिक कैलकुलेटर पे आप कभी मार के देखें, मेल ग्रीन स्प्लिट डाइल्यूट स्प्लिट अपलाइन स्प्लिट पेल फैलो स्प्लिट ब्लू कर लें, इस तरह का जब आप जेनेटिक पे मारेंगे ना कैलकुलेटर पे, तो उधर लिस्ट जो खुलेगी ना, आपने देख के हैरान हो जाएगा, यार मैंने स्प्लिट और ये स्प्लिट लगाया, हमारे ज़हन में सिर्फ होता है स्प्लिट लगाया, इधर स्प्लिट लगाया, ख्वाब क्या होते हैं, यार इसमें से इंशाल्लाह देखना अल्लाह ताला चाहे तो आ सकता है, डाइल्यूट अपलाइन मेरे पास आएगा, ग्रीन ब्लू फॉर ब्लू डाइल्यूट अपलाइन आएंगे। अब आपने ये दोनों तरफ स्प्लिट ले लिए, अब वो 40-50 बर्ड उसकी वो लिस्ट शो करा रहा है कि जी आपके पास स्प्लिट ऑफलाइन भी आएगा, ठीक है, स्प्लिट ब्लू होगा, कोई बर्ड आएगा स्प्लिट डाइल्यूट पॉसिबल पेल फेलो हो जाएगा, पेल फेलो आएगा पॉसिबल डाइल्यूट हो जाएगा, पॉसिबल ऑफलाइन, ऐसे करते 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 आपके पास कोई 40-50 बर्ड आ जाएंगे। अब उसमें से आ रहा है एक बर्ड, पेड़ आपने कितने लगाए हैं, एक पेड़ लगाया, एक पेड़। यहाँ पे लोगों को बोलो ना कि भाई एक क्लच में 4 बच्चे बच जाएं, तो वो भी दुनिया घबराती है, नहीं भाई 4 किधर बचते हैं, 2 करेंगी, 2 बचते हैं बस। बहरहाल अल्लाह जिसको चाहे उसके नसीब है। अच्छा, अब 4 भी लगाएं एक क्लच में, 2 क्लच, 3 क्लच, सारे के सारे बच्चे भी आ जाएं, ठीक है, 3 चौके 12। अब फोस्टर बेल भी इंक्लूड कर लें यार, अब हो गए 4 क्लच, 4 चौके 16 बर्ड आपके पास आए, ठीक है, 15 कर ले, इजी होगा, 15 बर्ड आए। अब आपकी लिस्ट बता रही है कि 40-50 बर्ड आएंगे, तो साल में सिर्फ 15 बर्ड आए, 2 साल में 30 बर्ड आए, तीसरे साल में 45 बर्ड आपके पास आए। 3 सालों में जो वो लिस्ट दिखा रहा है ना आपको, वो बर्ड आप इस पेड़ से क्लच लेने लगे ना, तो वो सारी लिस्ट पूरी करते करते 3 साल में आपके पास होगी वो। अच्छा भाइयों और बहनों, अब वो 40-45 बर्ड में से आपके पास आपका विजन क्या है, सोच क्या है कि जी मेरे पास एक सीजन में एक डाइल्यूट अपलाइन या एक पेल फेलो अपलाइन बर्ड आ जाए, ये सस्ती पेयरिंग करके, तो बैजन वो भी आपकी एक लकी ड्रा है कि वो 40-50 बच्चों में से 1-2 बर्ड निकलेंगे विजुअल। आप लिस्ट पे चेक करके देखिए, वो वाले वो लकी ड्रा, ये पैसे लगा कर भी आपके पास एक लकी ड्रा वाला सिस्टम होगा कि शायद है कि निकल आए, ठीक हो गया। वैसे आपने 50-50 हजार भी लगाया, ये सस्ता बर्ड मिल रहा है, लाख रुपए आपने बॉन्ड कर दिया है, और उसके बाद भी आप बैठे हुए लकी ड्रा में, तो 2-3 साल में यार निकल ही आएगा, अल्लाह खैर करे। अच्छा चलो निकल आया, मान लिया जी निकल आया, बकाया बर्ड क्या निकले, क्या कह के बेचेंगे, पॉसिबल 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 करते फिरेंगे, फिर जारी बात है दोनों तरफ स्प्लिट लगाए, बाकी तो सब पॉसिबल आ गए,
जी ये 40 बर्डों में से 2 निकल आए अल्हम्दुलिल्लाह। बकाया जो आपके पास 25-30 बर्ड साल 2 साल में इकट्ठे हुए वो सब पॉसिबल है। और पॉसिबल की कोई वैल्यू नहीं होती है, जो विजुअली बर्ड नजर आता है उसकी प्राइस होती है। बहरहाल मैं ज्यादा लंबी वीडियो नहीं करना चाहूंगा। इसका बताने का मेन मकसद है कम पैसे लगाएं, ज्यादा पैसे लगाएं, विजुअल बर्ड पे काम करें। आने वाला दौर भी विजुअल बर्ड का है, प्राइस भी ज्यादा विजुअल बर्ड की होती है। जो भी आपने लगाना है कम पैसे हैं, 50,000 लाख में लगाना है, पेल पहले ले लें, ठीक है, सिंपल डाइल्यूट ले लें। कम से कम आपके पास या विजुअल है या स्प्लिट डायमंड, ठीक है, ज्यादा स्प्लिट्स के चक्रों में आप फंसेंगे। बाकी माशाल्लाह हर बंदा समझदार है, हर बंदे को पता है। अब मेरा मतलब था कि आप लोगों को थोड़ा गाइड करना कि जो जो चीजें मेरे ज़हन में आती है मैं आप लोगों को बताऊं ताकि आप लोगों को फायदा हो सके। तो उम्मीद है आपको इंशाल्लाह इस छोटी सी वीडियो से भी हेल्प होगी। हमें अपनी दुआओं में याद रखें। फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।